मम्मा सोओगी नहीं, जल्दी सो जा। नींद आ रही है मुझको। नींद आ रही है? सोऊंगी। मैंने कुछ काम किया। क्या काम किया पूछो? क्या काम किया? मैंने दवा बनाई तुम्हारे लिए। मेरे लिए? सभी के लिए। क्यों? दीदी भैया के लिए भी, आपके लिए भी। अब पूछो क्या दवा बनाई है। क्या? ये अब तुम सबको बुखार है और सबको खांसी जुकाम है ना, तो उसकी मैंने अभी दवा बनाई है। ये बनाया है मैंने काढ़ा में। ये देखो, काढ़ा बनाया है मैंने। और अभी मैं दूंगी अपने तीनों बच्चों को, बच्चों के पापा को, क्योंकि सबको खांसी है, जुकाम है, बुखार है। मेरे विवेक को तो 2 दिन से बुखार है और आज मेरी बेटी को भी बुखार आ गया। तो सभी के लिए मैंने काढ़ा बनाया है। और जुकाम में इससे बहुत बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। एक बस ये थोड़ा सा बनाने का तो कसाला है, लेकिन आराम बहुत मिलता है इससे, क्योंकि मेरा भी जुकाम इसी से ही सही हुआ है। और ये मैंने अपने बच्चों के लिए बनाया है। ये बना लिया है सबके लिए। और अब इन्हें सबने पिला के और रजाई में मुंह ढक ढक के सुलाऊंगी। और मेरे पति ने अब खाना खाया। अब ये बर्तन गंदे हो जाए। बताओ कैसे काम खत्म थोड़ी नहीं होने देते हैं। चलो बेटा मैं आ रही हूँ, तुम